सार्दी, खंसी या डल स्किन, एक ही सॉल्यूशन, चेयर स्मिथ 2-in-1 स्टीमर। आपके पसंदीदा बाल्म या इसेंशियल ऑयल अरोमा चेंबर में डालें। 100 मिली टैंक, 16 मिनट तक लगातार स्टीम, सिर्फ 80 सेकंड्स में रेडी। एंटी स्प्लैश डिजाइन, पावरफुल और सेफ, घर पर स्पा और रिलीफ दोनों। अपग्रेड करें अपनी वेलनेस रूटीन। अभी ऑर्डर करें केयरस्मिथ स्टीमर।